अगर आपको पानी में तैरते समय साउंड सुन गई तो लिटरली आपका दिमाग मेल्ट होने लगेगा। दरअसल ये दुनिया की सबसे लाउडेस्ट साउंड है जो कि मिलिट्री शिप के सोनार से निकलती है और सबसे पावरफुल सोनार तो 235 डेसिमल का साउंड प्रोड्यूस करता है। सुनने में आपको ये कम लग रहा होगा लेकिन ये जेट इंजन से निकलने वाली आवाज से 10 बिलियन टाइम्स लाउड है 100 फीट की दूरी से। इतना लाउड है कि समुद्र में 3 फीट के पानी को बॉइल कर देता है। इसलिए आप इसके पास चले गए तो आपकी ब्रेन और बॉडी के टिश्यू को इतनी तेजी से वाइब्रेट करेंगे कि लिक्विड में बदलने लगेगा। पास ही नहीं, अगर आप 160 किलोमीटर दूर भी हो फिर भी आपको 155 डेसिमल की आवाज सुनाई देगी। यही वजह है कि आपको अक्सर समुद्र किनारे बहुत सी मछली मरी हुई मिलेगी।